आज का पूरा दिन मैं ऐसे ही पादने वाला हूँ। पूरा दिन मैं आज पादूंगा। एक पाद के लिए तो मुझे पीटा पापा। हर वक्त मैं जहाँ जाती हूँ मेरे मुंह के सामने आके पाद देते हो। तुम तो इधर खा रहे हो, मैं तो ऐसे बाहर निकल गया। ये तो इधर मैंने ऐसे दिया और फिर फुस करके बाहर निकल गया। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अवर चैनल लविंग बर्ड्स। तो जो मुझे नहीं जानते हैं, मैं हूँ बाबन और घुटू अभी है घर पे और मैं देखो छत पे आ गए हूँ। आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं छत पे क्यों हूँ और अकेला क्यों इंट्रो दे रहा हूँ। तो आप सभी को लिए बता देते हैं कि आज मैं अकेला इंट्रो दे रहा हूँ क्योंकि आज होने वाला है एक मज़ेदार प्रैंक, वो भी घुटू के ऊपर। तो आज का प्रैंक होने वाला है कि फटिंग प्रैंक, मतलब हम लोगों को इधर तो पाद ही बोलते हैं। आज का पूरा दिन मैं ऐसे ही पादने वाला हूँ। पूरा दिन मैं आज पादूंगा। तो आप लोग देखते रहिए कि कैसा रहता है आज का ये प्रैंक। मतलब इस टॉपिक मुझे दिमाग में नहीं आया था और मैं सोचा भी नहीं था कि मैं कोई प्रैंक करूँगा या फिर कुछ भी। अचानक से क्या हुआ, सुबह से तो हम लोग डेली व्लॉग ही शूट कर रहे थे। तो सुबह से मैं 2 बार या फिर 1-2 बार मैं सुबह से ऐसे ही पादा हूँ। तो वो लेकर घुटू ने तो बहुत ही ऐसे बुरा भला बोल रहा था कि हाँ क्या हो गया तुमको, जाओ पॉटी करके आओ या फिर तुम्हारा गैस हो गया, क्या कर रहे हो, दवाई खाओ, ये सब बोल रहा था। तो आज मैंने सोचा तो क्यों ना आज उस टॉपिक पे उसके ऊपर प्रैंक हो जाए। वो तो बहुत ही गुस्सा होने वाला है। अगर सारा दिन ऐसे ही करूँगा तो पता नहीं वो क्या उसका रिएक्शन होने वाला है। और हाँ, ये कोई हंसने का चीज़ नहीं है, मुझे भी हंसी आ रहा है ये करने में। ये प्रैंक मैं जब करूँगा पता नहीं कितना मैं हंसूँगा क्योंकि बहुत ही हंसी आने वाला है। लेकिन ये एक नॉर्मल चीज़ है, इसको लेकर हंसी मजाक ऐसा कोई कुछ भी ऐसे ही हो जाता है। तो चलो देखते हैं कि गुड्डू का रिएक्शन क्या रहता है। पता नहीं क्या होने वाला है। तो मैं छुपा के जितना हो सकेंगे वही आपके साथ शेयर करूँगा। तो इसलिए मैं इंट्रो देने के लिए मैं छत पे चली आई क्योंकि उसको वो सुन ना ले या फिर उसको पता ना चल जाए। तो चलो अभी मैं नीच में जाके फिर अब सभी को दिखाते हैं कि मैं अगर बार बार ऐसे ही पा दूँगा तो उसका रिएक्शन क्या रहेगा। तो चलो। तो देखो गुड्डू इधर खाना पका रही है। तो बताओ गुड्डू, क्या बताए, क्या खाना बना रहे हो, बताओ। खाना पका रही हूँ, यही जाने। रुको ये कट कर देंगे, ठीक है। कैसे क्या रे, मुंह में क्यों, मेरे मुंह मेरे तरफ मुड़ के क्यों? अरे ब्लॉक करते करते आ गया, मैं क्या करूं। तो फ्रेंड्स देखो ऐसे मत ऐसे मुंह मत करो, ठीक है। ऐसे कौन करता है ऐसा मुंह के? तो आ रही है, साइड में जाओ। अरे ब्लॉक करते करते निकल गया, क्या नहीं होगा। तो देखो चलो, तो छोड़ो, मुंह ठीक से करो। ऐसे ब्लॉक पे आओगे तो चलो ठीक है, चलो छोड़ो। इतना बेशरम हो गई हो ना, इतना बेशरम हो गई हो, क्या बताओ। तो पादने से क्या बेशर्मी? मेरे मुंह में कौन करता है मुंह में ऐसा? नहीं किया, ऐसे ब्लॉक करते मेरे करते तो निकल मुंह गया। में किया। अरे निकल गया। हटो यार। अच्छा ठीक है, छोड़। স্নান করতে যাচ্ছি কাজ করছি। यार की मारছিস? কি হয়েছে? पॉटी में जाओ। पाद नहीं मारेंगे क्या? तो क्या करे, इसको दबा के रखे मेरे मुंह के सामने यहाँ पे घर पोछा लगा रही हूँ। पेट में बहुत प्रॉब्लम हो रहा है। तो मेरे मुंह के सामने क्यों? ऐसे तुम तो आ गए इधर। मैं पूजा लगा रही थी। मैंने नहीं देखा, मैं तो फोन देख रहा था। मैं ऐसे हुआ तो मैं क्या करूं।
जाओ, पॉटी में जाओ, मेरे मुंह के सामने। जाओ पॉटी करके नहा के आओ, जाओ। अरे नहीं आ रहा है पॉटी, पॉटी कैसे जाए? पॉटी हंस रहे हो तुम? हाँ पॉटी नहीं आ रहा है मुझे। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। कितना धूप बाहर, सब सूख गया देखो। थोड़ी देर पहले तो धोया। हाँ वही तो बोल रही हूँ मैं, सब सूख गया है सब। मैं भाज कर दूँ? नहीं नहीं तुम रहने दो, मैं करती हूँ। पेन हो रहा है इधर। गर्म पानी देके सेक करना पड़ेगा। पेट में भी ना दर्द हो रहा है जानो तो जाओ पॉटी करके आओ, तभी से मैं बोल रही हूँ, जाओ पॉटी पेट करके में बहुत ही दर्द हो रहा है। हंसते रहते हो क्यों हर बार? इतना हंसी आ गई ना मेरे। जाओ जाओ पॉटी करके जाओ, पॉटी करके अरे आओ। पॉटी मुझे नहीं आ रहा है, मैं पॉटी कैसे जाऊँ अभी? जाओ पॉटी करके आ जाओ। ऐसे भी बात करते हो, पॉटी नहीं आ रहा है तो पॉटी कैसे जाऊँ? सभी को आता है, इसको एक्सेप्ट करने सीखो। और कितना दिन हो गया एक साथ रह रहा है तो फिर वो भी- बात नहीं है, लेकिन हर वक्त ऐसे कॉल, पहले भी तुम ऐसे किया था, अभी भी कर रहे हो। सुबह से ही तो मेरा पेट में दर्द हो रहा है, ऐसे ही पता नहीं पॉटी भी नहीं आ रहा है तो मैं क्या करूँ? ये नॉर्मल चीज है पापा, इसको लेकर इतना हंसी मजाक मत करो। नहीं इसको लेकर इतना हंसी मजाक मत करो। इतना जोर का हंसी लग गया ना मुझे। हंसी क्यों पापा? इतने दिन से एक साथ ये वो बात नहीं है, इतने दिन से एक साथ रहे, वो बात नहीं है। तो बात यही है कि तुम बार बार ऐसे करो तब बराबर होता है, ये तो नॉर्मल। तो जाओ ना बाथरूम में जाके बैठो, जाओ। मुझे पॉटी नहीं आ रहा है, सुबह एक बार गई थी तभी। चुप हो जाओ, चुप हो जाओ, अच्छा नहीं लगता। तुम भी ना थोड़ा कपड़े हैं बाहर। और भी है। अरे आ रहा है, अभी ज्यादा हो रही है, ठीक है ना? आ रही है। और भी एक आ रहा है, रुको आ रहा है। इसका आवाज नहीं निकला। क्या हुआ? जाओ ना। इसका इधर आओ, सुनो एक बात। जाओ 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 पॉटी करो। बताओ बताओ, बदबू आ रही है। ओफ। तो फ्रेंड्स मैं अभी नहा के आ गया हूँ देखो, और घुटू गया है नहाने के लिए अभी। तो इस मौके पे मैं थोड़ा आप लोगों के साथ बात कर रहा हूँ। सुबह से तो आप लोग देख ही लिया कि
उसका रिएक्शन कैसा रहा देखा आप लोग, कितना गुस्सा हो रहा था वो। तो अभी भी बाकी है, तो अभी भी देखते हैं कि वो और कितना गुस्सा होता है। तो वो नहा के आने के बाद क्या होता है फिर आप सबको दिखाते हैं। नमक दे दो। उस प्लेट जो है सामने दो, उसमें रखी। ज़्यादा नहीं लगेगा। अच्छा लग रहा है ना खाने में? मिर्ची चाहिए क्या? हाँ, मिर्ची नहीं मिर्ची ठीक है। नहाने गया लेकिन पॉटी में बैठा, लेकिन पॉटी नहीं हुआ, पेट में इतना ज़्यादा नहीं खा सकूँगा। तो दवाई लो। शायद गैस हो गया। सुबह से तो बोल रही हूँ गैस हो गया। खीरा लो, खीरा। खूब दर्द हो रहा है पेट में, इतना नहीं खा पाऊँगा। खीरा लो। मैं खाने से उठ जाऊंगी। अबे तो पाल आ रहा है मुझे। पापा तुम इतना गुस्सा, तुम मुझे समझो। अच्छा नहीं लग रहा है अभी। तो तुम बहुत हो गया। तुम समझो ना, मेरा पेट में दर्द हो रहा है, तो तुम ऐसे कैसे बोल सकते हो? अभी भी आ रहा है एक। नहीं ऐसे मत करो, ठीक है? मैं अभी आएगा तो नहीं पा दूंगा, तो ये बात है ना। तो जब हुआ है, जब गैस हुआ है, तो जाओ जाके बैठो, बैठे करो। बैठा था नहाने के बाद वक्त। तो दवाई खाओ, सुबह से बोल रही हो दवाई खाओ। ठीक है, खा के फिर खाती हूँ, ठीक है? मेरे सामने ऐसे मत करना, फिर से मैं बोल रही हूँ। अगर होगा तो बाहर जाके करना। अगर खाते वक्त आए तो मैं बाहर जाके करूंगा, फिर उठूंगा, खाते वक्त उठ के बाहर जाकर फिर करूंगा। उधर भगवान जी है, ठीक है? मैं तो इधर मैं खा रही हूँ ना अभी। तुम तो इधर खा रहे हो, मैं तो ऐसे बाहर निकल गया। ये तो इधर मैंने ऐसे दिया और फिर फूस करके बाहर निकल गया। अच्छा नहीं लग रहा है अभी ज्यादा हो रही है। ठीक है, छोड़ रहे हैं तो और भी नहीं और नहीं दे रहा है। अभी आएगा तो बाहर ही जाएंगे मैं। तो फ्रेंड्स, हम लोग देखो अभी इधर आके बैल्कनी पे खड़े हैं और देखो वो देखो करके जा रहा है, और इधर देखो जाते हैं। और इधर देखो अभी भी धूप उठा है। तो इधर बारिश हुआ, ऐसे बारिश हुआ, क्या बोल। तो बताओ, देखो गाना गा रही है कैसे, देखो कैसे वो गाना गा रही है। कंट्रोल कंट्रोल। छोड़ो इसको स्किप कर देंगे। देखो जा रही है, देखो। इधर आओ पापा इधर आओ। गुस्सा क्यों? वैसे भी मेरा नेक पे इतना दर्द है, मुझे हिला नहीं जा रहा है। मैं आके खड़ी हूँ और यहाँ पे भी। तो तुम कैसे क्या सब है पापा पास के घर में है, तो क्या हुआ? और तो मुझे नहीं आना ब्लॉग पे। क्यों नहीं आना ब्लॉग पे? क्यों नहीं? मुझे अच्छा नहीं लग रहा। पेट में बहुत ही दर्द हो रहा है। मुझे नेक में इतना दर्द। मार क्यों रहे हो? तब से देख रही हूँ मैं। छोड़ो, तुम मुझे मारा पापा। तब से देख रही हूँ, मेरे साथ मत आना, अकेले मत। पापा एक पाद के लिए तुम मेरे साथ इतना ये कर रहे हो, मुझे पीटा तुम। एक पाद के लिए तो मुझे पीटा पापा तुम। छी। इतना बेशरम हो गई, इतना बेशरम हो गई। एक बात के लिए तुम मुझे पीटा। ये सब अगर हमारे YouTube फैमिली को दिखा तो कैसे लगेगा बताओ? नहीं देंगे, इंसान हो तुम। नहीं ये सब काट कर देंगे ब्लॉग में। हम लोग सिर्फ ये देंगे कि हम लोग इधर आके खड़े हैं थोड़ा। तो और भी एक बात आ रहा है पापा। तो नहीं लग रहा है।
क्यों मैं क्या पाद तुम्हारे अच्छे लगने के लिए दे रहा हूँ? पापा अच्छा नहीं लग रहा। मैं क्या पाद तुम्हारा अच्छा लगने के लिए दे रहा हूँ? पाद मेरा अच्छा लग रहा है पाद के। मैं बोली दवाई खाओ, दवाई भी नहीं खा रही हूँ। बाथरूम में जाकर मैं बोला पॉटी करने के लिए बैठो, वो भी नहीं कर रही हूँ। पॉटी करने के लिए बैठा, पॉटी नहीं हुआ तो क्या करूँ? धीरे बोलो। धीरे क्यों? लोग सुने पाद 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 तो क्या हुआ? पाद सुनने में क्या होता है? नहीं, कहीं भी नहीं जाने दूंगा। गुस्सा होके चले गए फ्रेंड्स, गुस्सा हो गया बहुत ही ज्यादा। चलो देखते हैं क्या कर रहे हो। दर्द हो रहा है ना। सो गए हो? उफ, तुम जाओ तो यहाँ से। मेरा पेट में दर्द हो रहा है, तुमको ऐसे ही हंसी लग रहा है ना ये सब चीज। ऐसे ही आके सो गया पापा। तुम हर बार मेरा मजाक उड़ाते रहते हो पापा। बताओ। सुबह से लेके शुरू किया तुम। सुबह से लेकर क्या शुरू किया? मुझे पेट में दर्द हो रहा है पापा। पाद हो रहा है तो अच्छा है ना कि मेरा पेट का सारे गैस निकल रहा है। पाद तो अच्छा चीज है, मेरा गैस निकल रहा है। मेरे को कितना सुकून मिल रहा है पादने के बाद। हर वक्त मैं जहाँ जाती हूँ मेरे मुंह के सामने आके पाद देते हो। तुम्हारे मुंह के सामने कब गया मैं? पाद बार पाद हो रहा है और मुझे शांति मिल रहा है। पाद होने के बाद एक मतलब सुकून ही मिल रहा है। मेरे मुंह के सामने पादने में तुम्हें सुकून आ रही है, ये बोल दो। इतनी सारी जगह है पादना, जाओ। अरे मेरे जब पास में रहते हो तब मुझे पाद आता है। पादने का गैस हूँ मैं। तो तुम मेरे पास में रहते हो तभी मेरा पाद आता है। चित्कार मत करो, आवाज मत करो। पास के घर में सब सुनाई देते हैं। तो सुनाई देना तो ना, पाद तो उन लोग भी तो पादते हैं ना। पाद को लेकर बेशर्म हो गई, बोल रही हूँ ना। पाद को लेकर इतने शर्मा हटो, क्या बात सामने है? से जाओ। तुम बात नहीं करना मुझसे। पापा मुझसे बात नहीं करना, अच्छा नहीं लग रहा है मुझे। मेरी तबीयत वैसे भी खराब है। मेरे नेक में इतना दर्द हो रहा है, शोल्डर पे। तुम अभी वही बोलोगे ना। पाद हो रहा है पापा। मैं कहाँ जाऊंगी बोलो? मैं कहाँ जाऊँ? मैं कहाँ जाके पादू? बाहर जाके। नहीं, साले को बम से उड़ा दूंगा एक। सोई हो, मुंह के सामने आके पाद रही हूँ। मुंह के सामने कहाँ जाके पाद? मैं तो इधर बैठा, पाद आएगा तो पाद। तो बाहर थी, बाहर जाकर पादा। घर आती हूँ, घर मुंह के सामने सो रही हूँ तो मुंह के सामने आके कर रही हूँ। मेरा पादने से तुमको इतना प्रॉब्लम है पापा? प्रॉब्लम नहीं है, इतना पादने से प्रॉब्लम है। दो एक दे दो, ठीक है। दो है कि और भी एक आ रहा है। ओ पेट में इतना दर्द हो रहा है ना। हटो मेरे सामने से। और भी एक आ रहा है। पापा पेट में दर्द हो रहा है, शायद हॉस्पिटल ही जाना पड़ेगा। बहुत दर्द हो रहा है। और भी आ रहा है बाद। दवाई खा लो ना, कब से बोल रही हूँ। दवाई भी नहीं खा रहे। और भी आ रहा है बाद। क्या हुआ? तुम चले जा रहे हो ना? क्यों चले जा रहे हो? इधर आओ पापा। पापा इधर आओ, इधर आ जाओ। अभी मैं रेडी होकर जाऊंगी। किधर? जाऊंगी। किधर जाओ? रेडी होके किधर जा रहे हो बताओ? पता नहीं, मैं जा रही हूँ बस। पता नहीं क्यों? मेरे पाद के लिए तुम घर छोड़ के चले नहीं लगा, तब से बोल रही हूँ मैं। मेरे मुंह के सामने आके ऐसे कर रहे हो तुम पाद के लिए कहाँ जा रहे हो? कैमरा बंद करो। अरे तुम पाद के लिए कहाँ जा रहे हो? ऐसे देख रही हूँ मैं। पाद के लिए कहाँ जा रहे हो? तुम ये सब दिखा रही हो फोन पे? नहीं दिखा रही है, शॉर्ट्स में, मतलब मेरा व्हाट्सएप स्टेटस में डालूंगा, इसलिए थोड़ा सा। बंद करो।
सबसे बोल रही हूँ फ्रिज में स्प्राइट है, खाओ, गैस निकल जाएगा, और दवाई खा लो। बाबा तुम खूंती नहीं करा तुम पाद के लिए मुझे खूंती से मारोगे? बहुत ही बेशरम हो तुम, बहुत ज्यादा। पाद कैमरा बंद करो। पाद सिर्फ पाद ही है। कैमरा बंद करो। पाद के लिए तो कैमरा बंद करो, कैमरा बंद तो करो। फिर इधर आओ, तो फिर इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, तो फिर इधर आओ। देखो बहुत देर से बोल रही हूँ, कैमरा बंद करो। नहीं तो चलो एक बात बतानी है कि मैं इतने देर से तुम्हारे साथ प्रैंक कर रहा था, ये फटिंग प्रैंक। कितना बेशरम और बदतमीज लड़का है, मैं क्या बोलूं। भागने में क्या बेशरम है पापा? ये प्रैंक तो प्रैंक ही है ना। आजकल ये सब प्रैंक भी कर रहे हैं। हाँ, फटिंग प्रैंक क्या होता है? पादा है तो बराबर चुप करो, चुप करो, भगवान के लिए चुप हो जाओ। क्यों? सभी को पाद होता है पापा। पाद के लिए खुल के बात। दिखाता कौन है? ऐसे बोलते कौन है बेशरम की तरह? पाद के लिए खुल के बात करो। पाद के बारे में खुल के बात करना चाहिए हम सभी को। खुल के तुमको पीटना पापा! चाहिए। पीटने तब से लगे हुए। तो इतना सारा आवाज कहाँ से ले आया अगर प्रैंक कर रही तो? इस फोन से मैं फटिंग का पाद का आवाज निकल के फिर बार बार देख रहे थे, तुम नहीं देखा शायद। मैं इस फोन से पाद का आवाज निकल रहा था। क्या बताओ, ये ब्लॉग तुम छोड़ोगे? हाँ छोड़ूंगा, मैं तो इसलिए प्रैंक किया, तो इस प्रैंक बहुत इंटरेस्टिंग हुआ मेरे लिए, तो मैं तो बहुत ही मजा लिया। नहीं ठीक है, बिल्कुल मजा भी नहीं आया। नहीं ठीक है, गुस्सा मत हो। ठीक है, मुझे भी मजा नहीं आया, लेकिन आप लोगों को मजा आते हैं तो वही काफी है। तो मैं सोच रही हूँ सुबह से ऐसा था, कोई दिन में 2-3 दे देते हैं, ठीक है। अच्छा, हर बात पे ऐसे कौन है यार? कौन करता है ऐसा? मैं सो रही हूँ, जा मेरे मुंह के सामने आके पाद रही है। और मुझे तो बहुत ही हंसी आ रहा था, तो और क्या, तो बहुत ही मजा आया गुड्डू के साथ ये प्रैंक करना। तो आएगा ही ना, पाद वाला प्रैंक करना, तो आएगा ही ना। तो बाकी जो हमारा जो भी वीडियो देख रहा है उन सभी को भी मजा आएगा। तो तुम्हारा रिएक्शन बाद में वीडियो में देखना बेटा। ओह क्या रिएक्शन था। तो चलो फ्रेंड्स, आज हम लोग यही बार वीडियो एंड कर देते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए आप लोग अच्छे रहना, खुश रहना। और अगर इस वीडियो नहीं ज़रूर ये वीडियो अच्छा लगेगा आप सभी को, क्योंकि नहीं मुझे मत दिखाओ। हाँ तुमको ही दिखाऊंगा। तो अगर अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना, और कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताना कि गुड्डू का रिएक्शन अच्छा था या फिर मेरा पादना अच्छा था। हटो, सच में छोड़ूंगा इस वीडियो। तो चलो आज के लिए इतना ही था। और अगर जो हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर देना, पास में रखे हुए बेल आइकन को प्रेस करके ऑल कर देना, ताकि अगर हम कोई वीडियो छोड़े तो सबसे पहले आप देख सको। और फेसबुक, इंस्टाग्राम, मौज सभी जगह आप लोग, तो अभी भी अगर फॉलो नहीं किया जल्दी जल्दी जाओ फॉलो कर दो, उधर बहुत सारे वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा। और आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताना। तो टाटा, आज के वीडियो पे एंड करते हैं। मैडम जी का बहुत गुस्सा हो गया, तो गुस्सा भी अभी शांत कर देते हैं। तो चलो टाटा, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।